चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं। नशे के तस्करों ने सर्दी खांसी की दवा को जहर बना दिया। ये तस्कर इन दवाओं का इस्तेमाल बच्चों में नशे की लत को बढ़ावा देने के लिए कर रहे थे, लेकिन आखिरकार इनकी साजिश बेनकाब हो गई। नशे के सौदागरों ने दवा को बनाया जहर, खांसी जुकाम की दवा बनी मौत का सामान। आम सर्दी खांसी में इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप को ड्रग तस्करों ने नशे का पर्याय बना दिया है। उत्तर पूर्व के राज्यों में नशे के इस सामान की तस्करी हो रही है। नशे के लिए इस्तेमाल हो रही इस दवाई में कई बड़ी कंपनियों की दवाएं भी शामिल हैं। महाराष्ट्र एफडीए ने नशे के तस्करों की इस साजिश का खुलासा कर मुंबई से सटे नाला सोपारा में कफ सिरप की करीब 15,000 बोतलों को जब्त किया है। एफडीए के इंटेलिजेंस यूनिट को खबर लगी थी कि मुंबई में एक गिरोह अवैध तरीके से कफ सिरप खरीद कर इकट्ठा कर रहा है और उसे नशे के लिए बेच रहा है। पुलिस ने इस बात का भी पता लगाया था कि नशे का ये तस्कर स्कूली बच्चों को भी ड्रग की लत लगाकर मोटी कमाई कर रहे थे। अभी तक आपने कफ सिरप का प्रयोग सिर्फ जुकाम के इलाज के लिए देखा होगा, लेकिन अब एफडीए ने जो खुलासा किया है वो काफी चौंकाने वाला है। एफडीए के मुताबिक जो नामी कंपनियों के कफ सिरप का प्रयोग नशे के लिए होने लगा है और एफडीए ने 15,000 बोतल इस तरह का कफ सिरप पकड़ा है। सर, आपने 15,000 बोतल कफ सिरप पकड़ा है, कहां से पकड़ा है, किस तरह पकड़ा है और क्या प्रयोग होने वाला है? हमें ऐसी इन्फॉर्मेशन मिली थी कि बहुत सारा ये कोडिन फॉस्फेट के अलग अलग कंपनीज के जो सिरप है, कफ सिरप है, तो ये कहीं पे गोडाउन में स्टोर किए हैं और उसका इलीगल बिक्री उसकी हो रही है, ऐसी हमें इन्फॉर्मेशन मिली थी। अपने इस गोरख धंधे को अंजाम देने के लिए मुंबई से सटे नाला सोपारा में तस्करों ने एक गोदाम भी बना रखा था, जहां से पुलिस ने दवाओं की 15,000 बोतलें जब्त की है। किस तरह से पता चला कि इतनी बड़ी मात्रा में जो लोग हैं ये जो कफ सिरप है उसको ड्रग्स के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं, नशे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं? कहीं कुछ शिकायतें आई थी, कोई सर्वे किया था आप लोगों ने, या किस तरह से पता चला कि? हमने भी हमारे इधर काफी नजर रखी हुई थी और हमारा खुद का इंटेलिजेंस ब्रांच है, हमारे खुद के इन्फॉर्मर्स है, उनके थ्रू हमें ये पता चल गया था कि ऐसा बहुत सारा माल जो है ये कफ सिरप का कोडिन फॉस्फेट जिसमें इसको जमा करके रखा हुआ है और कहीं भेजने की तैयारी है। तो उसी के आधार पे हमने आगे कार्रवाई की। एक स्पेशल टीम जॉइंट कमिश्नर विजिलेंस के अंडर में हमने बनाई थी। कफ सिरप में कोडिन फॉस्फेट नाम का केमिकल होता है। ज्यादा मात्रा में सिरप लेने से नशा हो सकता है। नशे के सौदागर इसी बात का फायदा उठाकर कफ सिरप को नशे के सामान के तौर पर बेच रहे थे। अब मुंबई पुलिस ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिर इतनी बड़ी मात्रा में कफ सिरप नशे के सौदागरों के पास कैसे पहुंचा। इंद्रजीत सिंह, मुंबई, न्यूज़ 24।